वेलकम बैक टू माय चैनल। तो गाइस आज हम लोग खेलने जा रहे हैं एक मॉन्स्टर ट्रक का गेम खेल रहे हैं। इसमें मैंने अभी एक से दो लेवल ही खेले और वो मुझसे भी क्रॉस नहीं हो रही। एक चीज दिखाऊं इसके, ये देखो। ये ये मत सोचना कि ये सिर्फ पीछे से ही होता है, आगे से भी है। अभी ये देखो है। मगर इसको सही करने का एक तरीका बताऊं क्या? ऐसे करके ऐसे एकदम से पीछे आ गया बस। ये हो जाएगा। ए सही से क्या यार, नो रिगार्ड्स। स्कोर 175। मैंने चलो एक न्यू स्कोर तो बना। देखो, धीरे धीरे जा रहा है। और गाइस आप लोग प्लीज मेरे चैनल को लाइक करके एंड अच्छा वो सब छोड़ो। आप लोग एक काम कर दो, आप इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। डोंट स्क्रो है। देखो ये नहीं, ये यहीं पे आके सिर्फ हो जाता है। हाँ अभी इतना पीछे जा रहा है, इसको जाने दो इसे। जा रहा है, जाने दो। मैं रेस दूंगा ही नहीं, आराम से जाओगे। अब हल्के हल्के जैसे ही ढलान आगे समझो ब्रिज। ये वाला ब्रिज भी बस ये होता है। चलो ये ब्रिज मुझसे बड़ी मुश्किल से चलता है। ये प्लीज हो गया आसानी से। अब तो ये पीछे भी नहीं जाएगा। पीछे ग्रिप, हाँ ग्रिप। ग्रिप बढ़ाओ जितनी बढ़ा सकते हो। 3 रुपए बचे। चलो अच्छा देखते। पहले तो मैं ग्रिप बनाऊंगा और फिर पावर। भाई ग्रिप को बनाना बहुत जरूरी है। अभी मैं ओ अच्छा वो तो भाई ऊपर क्या। नहीं यार, गाइस बस एक बचा था। मगर इसको मैंने बहुत अच्छे से चलाया। बात है मसला, मैं ना रेस बिल्कुल भी नहीं दे रहा हूँ इसे अभी। अब दे रही हूँ। यस, इधर भी नहीं। क्लियर पीछे बैरियर लगा दिया। नहीं नहीं, मैं अटक चुका हूँ अब इसको एक ही तरीके से। नहीं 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 यार, ऑलमोस्ट हो गया। मैंने रेस देखो, रेस को छोड़ दिया। यस यस, ये क्या। अच्छा यस, गुड। अभी तक कोई मस्त जा रहा है। यस, इतनी गुस्सा आ रही है। ऑलमोस्ट सोच रहा था तो देखो कैसे इतना करके। चलो ये लो, यूहू। हम्म, जा रही है। ये लो, ब्रेक मारा मैंने और बस। तो मैंने अच्छी खासी ब्रेक दे रखी है। यस यस यस।
ये वाला, ये लास्ट जगह, और मेरा रेस बिल्कुल बंद हो गया है। यस। हाँ, गुड गुड। नहीं, अच्छे से गुड। अब मत, अब ये क्या है? यस। अभी तक तो अच्छा खासा गाइस। यस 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 यस। नहीं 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 नहीं, इन्होंने पीछे बैरियर लगा दिया। क्या बचा? अरे यार, कितने पैसे भी नहीं है कि मैं कुछ बढ़ा पाऊँ। मैं पहले तो ग्रिप को फुल करूंगा गाइस। मैं इंजन को भी नहीं करूंगा, पहले करूंगा ना ग्रिप को। ग्रिप, ब्रेक और फिर इंजन, क्योंकि ये लो, नीदा बिगर। बिल्कुल ठीक है यार। इंस्टेंट सब कुछ पहले जैसे करेक्ट किया था, उसको कुछ होता तो है, पर ये थोड़ा सा खड़ा ही हो गया। उसके लिए तो वही रहा था, पीछे बैरियर तो नहीं लगा, है ना? नहीं लगा ना? पीछे नो वे, सब जाना। तो फिर ये लो है, देखा? नौतन ऑलमोस्ट तो लग रही है अब अपने ऊपर। भगा भगा इसे, जाने दे। सत यार, ये बार बार क्यों हो रहा है? अब मैं काम क्या कर रहा हूँ, लगातार रेस दे रहा हूँ थोड़ी थोड़ी। उससे जा, अभी जितना जा रहा बिना रेस के हुए अभी, तो मैं जाने देता हूँ। हल्की फुल्की रेस बीच में दे दी, वो दे दी, वरना तो बिल्कुल भी नहीं। बस, वो चलो, धीरे धीरे चलो। यस, जा जा जा, अच्छे से काम करो। 28, अभी भी मैं कुछ नहीं कर सकता। हमने आधा अपना पर्सनल गिफ्ट कर लिया। इसका यार पास कैसे? बस आराम से। एक और चाहिए, कौन एक और? मैं इंजन का बनाऊंगा, इंजन लाइट करूंगा। चलो 2 मिनट हो जाएंगे। जिससे आप अगर आगे अभी जा सकते हो तो चले जाओ। पीछे बैरियर लग गया होगा, हाँ। हमसे पूछो ना। अरे ये देखो, चल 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 चल। नहीं यार। चलो चलो, अब कर रहे पावर हिंट्स, क्या ये लोडिंग हिंट? तो आगे, मगर ये तो फिर से गिर गया। हम्म, गेम में 1 रुपये में डाल के गलत कर दिया। बहुत पावर है। स्लोवेश स्लोवेश, कितना दोबारा?
चल जाएगा। यस यस। जा जा। यस यस, इसमें तो कर। व्हाट? प्लीज करो। एकदम एकदम तो कॉपी कर दो, हल्की सी रेस को कितने को एकदम उठा के खेल। जो जा गया। नो नो नो। आई विल बी बैक। ये देखना। देखो। ये देखो तो कार ही उड़ा दी मैंने। और चलो चल गए। इतना डिफिकल्ट लेवल है ना। मैं समझ जाऊंगा इतना डिफिकल्ट क्यों हो रहा है। आप लोगों ने अभी तक चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब भी नहीं किया है गाइस। वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो, क्या कर रहे हो? कर दिया? देखो। ये देखो ये देखो। नहीं, अब किसी ने तो सब्सक्राइब नहीं किया था। ये वाला लेवल है बहुत खतरनाक। नहीं, अभी पर अच्छा था। तीन से इसमें है। अरे एक तो मैं रेस भी इसको नहीं दे सकता। ये लो। गिर ही गए। 15 है। इसमें 20 हो। 5 का मैं इसमें डाल दूंगा। इसमें वेट में बोल चल के बोल। अभी देखते हैं से एक चल मिल गया, एक पॉइंट मिल गया। बस यार चल चल चल, दिक्कत नहीं है। तू बस जिता। समझ रहे हो? नॉट एक्सपेक्टेड। 4 पॉइंट। लेकिन क्या मैं तो दो पैरों पे शूट करा सकता। एक पॉइंट। यस, एक पॉइंट कोई बात नहीं। अरे अरे, एक कॉइन खा के वो तो ले ही लेने देते। चलो अब डाल दो वेट में। अरे यार मैं तो भूल गया था वेट 40 रुपीज को। अभी तो हर चीज में तो अभी तो सब्जी को 19। ये 17, 16। डोंट पैनिक। ये लो। नो फियर, दूर नहीं। सस्ते में नहीं था वो भाई की उनकी से दोस्त को कैसे हो सकता है। बताओ भाई। गाइस तो इस टाइम में लगाना। और इंजन को बना, सॉरी वेट को बनाने के बाद भी तो नहीं रहता है। गेम में क्यों दिक्कत है? हो नहीं रहा है गाइस, ये देखो ये। मैं ना बस बिल्कुल भी नहीं दे रहा। मिस्टेक्स वर मेड। अब हमको चाहिए 13 पॉइंट। इस बार में पास कम से कम 60 पॉइंट मिनिमम। और एक सोचा सोच देते हैं। तो मैं बम्पी राइड। हम्म। चलो अच्छा बीस मार लो। अरे पड़ गया। पड़ी नहीं रही। चलो ऐसे ही जाने दो। चलो फिर क्या फिर क्या। यस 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 यस। चलो चलो। No, wait, this. Shit. 31 पॉइंट हो गए हैं। अब मुझे चाहिए तो नाइन। अरे मैंने लगातार फिर बीस बीस में देख दो तो हर चीज।
ए, अब जा रहे हैं बस। यस यस। 3 पॉइंट्स और चाहिए। ये ओवर कॉन्फिडेंस है, मुझे बोलते हैं। Yes, जमाना उसको नोटिफिकेशन कभी क्या आती है सारी। नहीं, तो जब मैं वीडियो गाइस बना रहा हूँ तो सिर्फ उसी से आएंगे। ये देखो, अगर 3 आने तो एक को एक मिनट का तो नहीं आने। एक लाइक भी दे दो, वो भी वन मोर लाइफ। ये लो, मिल गई गाइस वन मोर लाइफ। चलो 40 तो हो गए। अरे मैंने रिचार्ज किया, अभी तो नहीं होगा। हाँ, अरे ड्राइव अपग्रेड स्पीड, ये गाइस लेवल 1 है। ये लो। हाँ चलो, अपग्रेड वेट बढ़ चुका, अब अच्छे से जाए कार। पता है इसका माइलेज कम हो चुका है और अब ये अच्छे से जाए। यस, वेट अ मिनट। अब मुझे चाहिए फॉर, अब मुझे चाहिए 35 और ये ये पड़ा छक्का। गाइस इसमें डॉग है ना, इतना भौंकने कोई निकल ही नहीं सकता है। अब बताओ मैं वीडियो कैसे बनाऊं। हाँ, 7 कॉइन्स पड़े हैं मेरे पास, मगर मुझे तो चाहिए 33 कॉइन्स। एक बार लगातार रख दूं। अच्छा ये ब्रिज क्रॉस, बोलने ही जा रहा था ये ब्रिज क्रॉस हो गया तब दूंगा, अब दे रहा। अरे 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 नहीं दूंगा, नहीं दूंगा, ये तो खरीदने को आ जा रही है। ये ऐसे ही कॉइन्स आते रहो ना लगातार, जैसे टेंपल रन में आते हैं। और देखो ये नहीं नहीं, 14 कॉइन्स हो चुके हैं। अरे जल्दी भरो। ये लो, 1 कॉइन कमाया नहीं और गिर गए तुरंत। इस पर गाइस मिनिमम 5 नाइस। 1 कॉइन, 2 कॉइन, अब आराम से आराम से, कोई जल्दबाजी नहीं, बस जीत जाओ। गुड ट्राई। अब एक कम सुधार हो रहा है, ऐसे ही बचना चाहिए। लेमन यार गेम चिढ़ा रहा है अब तो। बिली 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 टाइम, बिली। अरे मैंने तो स्टेजेस डाइजेस्ट किया। यस यस, बस यार, नो पेन नो गेन।
अब guys, yeah, अब मुझको चाहिए सिर्फ और सिर्फ 8 मस्त रहेगा ना। यस, ऐसे ही जाते रहे तू। मैं लिख के बता रहा है मैं। गुड गुड गुड। जाने दो अब थोड़ी स्पेस बचा दो, थोड़ी स्पेस। यस यस। इजी इजी है, इजी आराम से कर लेगा, आराम से कर लेगा बंदा। यार, कॉल फॉर हेल्प। मुझे बुक पे अब पूरा फोकस करना है। पहले बुक पढ़ो। बैड लक। तो मुझे चाहिए पूरे 10 कॉइन। 40 बोलते ही मैंने कहा 40 में बोलते ही हाँ, अब आराम से चलूंगा। अरे अरे यार, व्हाट, वेट व्हाट। Yes, no ways. Why? 1 coins हुए 9 और बस एक gift होगा। पूरा। Yes, yes. No pain, no gain. Very nice. ऐसे कर आराम से। मगर कर। Yes. अब मत करना कि कोई अजीब है। ये तो करती है। आ गया। Yes. Oh, no ways. चलो 41 कॉइन्स हो गए। मुझे पड़ गई। मैं भाई समझ के कती रह गया। परफेक्ट तो था। पता चल गया आगे का लेवल कैसा है। हल्का सा। मुझे कल ये पता चलिए वहां पे जाके मुझे रेस देनी है। इसी पे मैं रहूं, इस पे मैं हमेशा रहूं। पूरा मैंने वो अभी जो बुक बनाई है, उससे मुझे बहुत मजा आता है। ये था वो। हाँ, गुड गुड। ऐसे ही जाते रहे। ऐसे ही अच्छे से। धीरे धीरे समझ गया तुम, समझ जाइए। ये है उड़न खटोला एरिया। यहाँ पे आगे आगे भाई। अरे, मुझे इंजन को अब पावरफुल करना होगा।
कभी लफड़े ही हैं पहले जब तुम सोसाइटी गाइस में गाइस अगर कुत्ता ना बताओ वाह ये क्या है ये कैसे क्या पता चीजें वो लग जाए चलो नहीं लगा अरे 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 कहाँ ये क्या कर रहा है यार गाइस आज की वीडियो में बस इतना ही आई होप आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और नेक्स्ट वीडियो में बाय बाय